अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपके सामने गूगल ओपन है जनाब। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि आप जो है अपनी वीडियोस के अंदर साउंड इफ़ेक्ट यूज़ करते हैं, आप इनको किस तरह डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में। और सबसे पहले मैं इधर आ जाना आपने गूगल पे, यहाँ पे आपने सर्च करना है साउंड इफ़ेक्ट। जनाब साउंड इफ़ेक्ट पर मैं क्लिक करता हूँ। साउंड इफ़ेक्ट क्लिक किया, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर जो फर्स्ट नंबर पर हमारी जो वेबसाइट है ये शो होगी। हम कुछ और वेबसाइट, ये वाली साउंड इफेक्ट वाली, ये स्पॉन्सर्ड वाली है। मैं मज़ीद नीचे स्क्रॉल करता हूँ ताकि मैं स्पॉन्सर के बगैर ये मिक्स किट जो है इसके काफ़ी अच्छे जो हैं साउंड इफेक्ट हमें मिल जाते हैं। यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं, जो आपको साउंड इफेक्ट चाहिए वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। देख सकते हैं, ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है। जो आपको साउंड इफेक्ट चाहिए वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपने डाउनलोड के बटन पर क्लिक करना है। जो देख सकते हैं हमारी ये फाइल है वो डाउनलोड हो चुकी है। यहाँ पर आप क्लिक कर, ये जनाब क्रिकेट एंड इंसेक्ट्स इन द इनका भी साउंड इफेक्ट है। जनाब उसके अलावा मैं आपको मज़ीद नीचे साउंड इफेक्ट का काफ़ी अच्छे जो है साउंड इफेक्ट यहाँ पर हमें मिल जाते हैं। जनाब ये देख सकते हैं हार्ट बीट का जो है काउंट डाउन कहाँ मिल जाता है। जनाब दे देते लाख देख सकते हैं जनाब इंट्रो ट्रांजिशन के लिए यूज़ करें। काफ़ी मतलब कमाल के आपको जहाँ पर साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। टैपिंग का ये आपको मिल जाता है जनाब। ये बारिश के मैं आपको चेक इसलिए करवा रहा हूँ ताकि आप अंदाज़ा आ जाए आपको किस तरह साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं मेरे को चैनल को सब्सक्राइब करें, यहाँ पर आप क्लिक करके इनको डाउनलोड कर सकते हैं। ये देख सकते हैं हमारे जो डाउनलोड हो चुका है। तो आपने यहाँ पर मैं डाउनलोड वाला सेक्शन है, डाउनलोड, यहाँ पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर जो आपके साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो चुके हैं शो इन फोल्डर में क्लिक करना है। ये देख सकते हैं जनाब हमारे साउंड इफेक्ट जो है मैं आपको यहाँ पर प्ले करके भी दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं हमारे साउंड इफेक्ट जो काफ़ी अच्छे हैं डाउनलोड हो चुके हैं। अगर आप इस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करें। इससे हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। आपका मैं टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ। तो इस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह ताला आपका नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।